क्या आपको भी मुंबई स्टाइल पाव भाजी घर पे बनानी है? तो आओ चलो बनाते हैं। हो चांद चाहूं ना चकोरा ना फलक का टुकड़ा टुकड़ा टुकड़ा, नूर चाहूं ना मैं हूरी ना परीसा, मुखड़ा मुखड़ा मुखड़ा, संग संग चल दे संग संग चख ले मीठा मीठा हर सुख हर दुखड़ा, उसे ख्वाबों से जगाऊं उसे बाहों में सुलाऊं सर आंखों पे बिठाऊं उसे हाथों से खिलाऊं ताऊ मर, दिल ने दस्तरखान बिछाया।